एंड आज हमने बहुत एंजॉय किया, होली बहुत धूमधाम से बनाई है। आई होप आपकी होली भी बहुत अच्छी रही होगी। एंड होली पे आई थॉट अबाउट वन थिंग टू डिस्कस विद यू, इट इज दैट कि हम होली क्यों बनाते हैं। बिकॉज वी हैव सो मेनी कलर्स, इतने सारे कलर्स हैं हमारे कल्चर के अंदर जो हम यूज करते हैं। इट इज नॉट लाइक कि हम कोई बड़े बोर्डम से कलर्स यूज करते हैं, ब्लैक एंड वाइट ही या शायद कोई क्रीम, बट हमारे कल्चर में कलर्स हैं पिंक, ऑरेंज, ग्रीन एंड उसके साथ में आप देखेंगे कि इन कलर्स का हम बहुत यूज करते हैं इन आवर पैलेसेस ऑल्सो, इन आवर हाउसेज ऑल्सो। कभी आपने ये सोचा है कि एक कलर का कोई इम्पैक्ट होता है आपकी लाइफ पे? अगर आपने नहीं सोचा है तो प्लीज डू थिंक अबाउट इट, बिकॉज इट इज अ कंप्लीट स्टडी जो की जाती है विच इज कॉल्ड कलर थेरेपी। इसके अंदर आप देखेंगे कि जो काफी सारे हॉस्पिटल्स होते हैं, जो बड़े हॉस्पिटल्स होते हैं, उनका कलर होता है ग्रीन। वो क्यों होता है? बिकॉज ग्रीन इज द कलर ऑफ कामनेस, इट इज द कलर ऑफ सूदिंग इफेक्ट ऑन ह्यूमन बीइंग। अगर आप देखेंगे कि ये जो प्लांट्स हैं ये ग्रीन होते हैं, गार्डन के अंदर ग्रास ग्रीन होती है, हम गार्डन में जाते हैं हमें अच्छा लगता है। ऐसा इसीलिए ही है क्योंकि ये कलर जो है वो हमें नेचुरली काम डाउन और सूद डाउन करता है। इस टॉपिक के ऊपर हम एक और वीडियो बनाएंगे। प्लीज डू लेट अस नो अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं, कोई आप चाहते हैं किसी टॉपिक, किसी और कलर के ऊपर किसी टॉपिक पे रिसर्च, प्लीज मेंशन इन आवर कमेंट्स एंड वी वुड बी वर्किंग ऑन दैट। ऑल्सो आज मैंने ये भी जाना कि जो कलर्स होते हैं उसके अंदर से आप अपना कफ एंड कोल्ड भी क्योर कर सकते हैं। तो उसको क्योर करने के लिए आपको क्या करना है, ऑन योर थंब आप एक स्केच पेन से भी ले सकते हैं। यहाँ पे आप डालें एक येलो डॉट, यहाँ ब्लू उसके नीचे एंड साइड में एक ऑरेंज, एंड लेट्स होप कि आपका कफ एंड कोल्ड बहुत जल्दी क्योर हो जाएगा। प्लीज डू लेट अस नो ऑन द टॉपिक एंड थैंक यू फॉर ट्यूनिंग इन टुडे। Please keep liking our channel, commenting on it, and we look forward for more and lot of subscribers. So please share and see you soon. Thank you. Bye bye. Happy